तो हम आपको बताते हैं कि रजत पीजी कॉलेज पे अगर आगे रजत वुमेंस एजुकेशन मैनेजमेंट कॉलेज पे अगर आएंगे और अगर आपको दिक्कत होती है कि आप कोई फ़ोटो नहीं लाए हैं, आप फोटो कॉपी नहीं कराएं, तो आपको बताते हैं दुकान कहाँ पे है। बहुत ज़्यादा जिधर से आप आएंगे उधर से ही, जैसे ही आप एंट्री करेंगे उधर से, फिर आप देखेंगे उसी रास्ते पे ही है। तो हम लोग पूछते हैं भैया से कि फ़ोटो कॉपी प्रिंट कितना ले रहे हैं। भैया फ़ोटो कॉपी हो जा रही है? कैसे कर भैया, फ़ोटो भी बना देते हैं क्या? ये कैसे बना रहे फ़ोटो? 30 रुपए 6। 30 रुपए की 6। और फ़ोटो कॉपी कितना ले रहे भैया? 2 रुपये फ़ोटो कॉपी और 30 रुपए की 6 फ़ोटो यहाँ बन जाएगी। ये है भैया की दुकान, जरा दिखाओ भैया को। हाँ बस ठीक है, इधर इधर आना, बाहर आना जरा, इधर 1 मिनट, देख करके और यहाँ पे लिखा है, इधर आना जरा, भैया का नाम दिखा दो दुकान का। श्री राम, श्री राधे सेवा केंद्र नाम है। क्या नाम है? श्री राधे सेवा केंद्र है ना। भैया की दुकान पे आइएगा, 1 मिनट आप आइए, आराम से फोटो कॉपी कराइए और फोटो बनवा लीजिए, कोई दिक्कत डरने की बात नहीं है। बहुत दूर नहीं है, पास में ही है। बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और ऐसी जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। बहुत बहुत धन्यवाद। करिए।